एक बार की बात है, एक बड़े हरे भरे जंगल में एक शेर रहता था, एक बंदर, एक हाथी और एक चिड़िया। ये सब बेस्ट फ्रेंड्स थे और हमेशा खेलते और मस्ती करते थे। एक दिन धूप निकली हुई थी। शेर ने कहा, हे, लेट्स हैव अ रेस। बंदर चिल्लाया, मैं सबसे तेज दौड़ूंगा। हाथी बोला, नो वे, मैं सबसे तेज दौड़ूंगा। और चिड़िया चहचहाई, मैं उड़कर जीत जाऊंगी। रेस शुरू हो गई। बंदर भागा, हाथी धड़धड़ाता हुआ चला और चिड़िया ऊपर उड़ गई। लेकिन पता है कौन जीता? शेर। सबने पूछा, लायन, हाउ डिड यू रन सो फास्ट? शेर मुस्कुराया और बोला, मैंने अपने दोस्तों से सीखा अपनी ताकत का इस्तेमाल करना। मैं तेज दौड़ सकता हूं, तो मैंने दौड़ लगाई। सब मान गए और एक दूसरे की खूबियों की दाद दी। और वो सब खेलते रहे और मस्ती करते रहे, जैसे बेस्ट फ्रेंड्स करते हैं।